अस्सलाम वालेकुम। आज जो रेसिपी मैं आपके लिए लाई हूँ, बल्कि रेमेडी आपके लिए लाई हूँ, वो नज़ला ज़ुकाम खांसी, ख़ास तौर से बलगमी खांसी का बेहतरीन इलाज है। और ये मेरे पूरे ख़ानदान का आज़मूदा है। तो मैंने सोचा ये रेसिपी ज़रूर आप लोगों के साथ भी शेयर करनी चाहिए। और इस रेसिपी को बनाने का मेरा मकसद व्यूज़ बढ़ाना बिल्कुल भी नहीं है। इसका मकसद सिर्फ़ ये है कि आप लोगों का किसी तरह से फ़ायदा हो जाए, इसलिए कि ये पूरे शहर में, बल्कि मेरे ख़्याल से पूरे मुल्क में ही ये वायरल हुआ है। और सबके गले ख़राब और सीने पे जकड़न, बच्चे बड़े बूढ़े सब इसमें इन्फेक्शन में मुब्तला हैं। तो इसकी रेमेडी मैं आज आपको बता रही हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी है और जितना हो सके इसे सदक़ा जारिया समझ के आगे भी शेयर कीजिएगा, ताकि दूसरे लोगों के भी काम आ जाए। तो इसके लिए बहुत ज़्यादा चीज़ों की भी ज़रूरत नहीं है और बहुत सिंपल सी रेमेडी है और मज़े की भी होती है। सब इसको पी लेते हैं, क़हवा है। और इसके लिए मैं ये 2 कप पानी पैन में डाल रही हूँ। मैं चूल्हा भी नहीं जलाया है मैंने। पानी, और इसके लिए ये देखें मुलेठी, ये आपको मिल जाएगी आराम से, जहाँ जड़ी बूटियाँ वग़ैरह हिकमत की दवाइयाँ होती हैं, पंसारी की जो शॉप होती है वहाँ से आपको आराम से मिल जाएंगी ये सब चीज़ें। मुलेठी, अजवाइन और ये अलसी के बीज, ये देखें इस तरह से ये होते हैं। और ये अजवाइन तो सबको पता ही होगी ये, और मुलेठी भी मिल जाएगी। और ये है गुड़, और ये पुराना गुड़ है, पुराना गुड़ कह के ही आप लीजिएगा। ये भी वहीं से मिल जाएगा पंसारी की शॉप से, ये इस तरह से। और ये मेरे पास तो पिछले साल का रखा हुआ था फ्रिज में, तो ये थोड़ा आपको गीला गीला लग रहा होगा देखने में, नरम। लेकिन ये जब हम पंसारी की शॉप से जब मैं पहले लेके आई थी, तो ये पुराना गुड़ जो होता है बहुत सख्त होता है। ये मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि आप अगर लेंगे तो आप फिर सोचेंगे कि किस तरह से, वो बिल्कुल सख्त होगा पत्थर की तरह। आपको किसी वज़नी चीज़ से इसको तोड़ना पड़ेगा। तो ये मेरे पास रखा हुआ था पिछले साल का। तो ये सब चीज़ें हैं। अब मैं पानी बॉईल करने के लिए रखती हूँ। पानी में बॉईल आने वाला है और ये इसमें डाल देते हैं गुड़, मुलेठी और ये अलसी के बीज, 1 चमचा है ये, 1 टीस्पून अलसी के बीज, अजवाइन ½ टीस्पून, और ये मुलेठी की जो लकड़ी डाली है मैंने, ये 1 से 1.5 इंच का टुकड़ा, और एक छोटी सी डली गुड़ की जितनी मैंने आपको दिखाई है। इससे कम भी कर सकते हैं, और अगर मीठा ज़्यादा पसंद हो तो थोड़ा सा गुड़ थोड़ा सा बढ़ा लीजिए, बहुत ज़्यादा नहीं। और अगर खुदा ना करे किसी को शुगर वगैरह का मसला है तो गुड़ को कम कर दीजिए या बिल्कुल स्किप कर दीजिए। 3 चीज़ें ले लीजिए। वैसे गुड़ डाल लें तो अच्छी बात है, थोड़ा सा डाल लें। अब ये इसको मैं पकाऊंगी, इतना पकाऊंगी कि 2 कप से 1.5 कप रह जाए। तो ये क़हवा पक चुका है, 5 से 6 मिनट इसको पकाना है। और अब मैं इसको छान रही हूँ। इसको 2 दफ़ा में पीना है, 1 दफ़ा सुबह, 1 दफ़ा शाम में गर्म करके पी लें। इंशाल्लाह एक दफ़ा पीने के बाद फ़ायदा हो जाएगा, दूसरे दिन पीने की ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन अगर दूसरे दिन बनाएं तो इसी तरह से बनाएं। 2 कप पानी डाल के उसको इतना पकाएं सब चीज़ों के साथ कि वो 1.5 कप रह जाए। और इस तरह से ये 2 खुराकें बन गई हैं। तो आप इसको इस्तेमाल कीजिए, इंशाल्लाह आप लोग ज़रूर मुझे दुआएं देंगे। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक भी कीजिए। अगली रेसिपी तक अल्लाह हाफ़िज़।